वेलकम बैक। अगर आप भी परेशान हैं बार-बार जमाइयों से, योनिंग योनिंग की बीमारी को एक्यूप्रेशर बड़ा सटीक और कारगर पॉइंट है। और इसके लिए आपको इस पॉइंट को समझना होगा। थंब के सेकंड जॉइंट से थोड़ा-सा नीचे मैंने रेड कलर मार्कर इसमें लगा दिया है और इसको रिज़ल्ट को बढ़ाने के लिए जिम्मी की मदद से इस पॉइंट को आप प्रेशर देंगे, दिन में 2 से 3 बार। कैसा भी बार-बार जमाइयाँ आती हो, वजह कोई भी हो, रामबाण जादू का काम करेगा। स्वस्थ बाल निर्माण के लिए ये वीडियो सभी को भेज दें क्योंकि हमें आपके सहयोग की बहुत ज़रूरत है। थैंक यू सो मच।